Hi, Ruth. How are you? Hello, I'm good. Thanks for joining in. So we would like to know about your lung detoxic journey. आप क्या issues face कर रहे थे and आप product के बारे में कैसे पता चला? And what are the overall results? So मैं एक ऑफिस गोइंग एम्प्लॉय हूँ. मेरा रोज का आना जाना बाइक पे था. तो रास्ते में डस्ट पोल्यूशन और ट्रैफिक की वजह से मैं रोज सुबह उठता था तो मुझे काफी चेस्ट में हैवीनेस फील होती थी और काफी कफ था. तो फिर मेरा दोस्त था, उसे भी सेम प्रॉब्लम थी, तो उसने मुझे रिकमेंड किया एथनिक के लंग डिटॉक्स टी के बारे में। तो मैंने सोचा इसे ट्राई करके देखते हैं। तो मैं अपनी चाय को मैंने लंग डिटॉक्स टी से रिप्लेस कर दिया। तो रोज़ मैं 2 टाइम इसे लेने लगा। कुछ हफ्तों में ही मुझे इसके रिज़ल्ट काफ़ी अच्छे रिज़ल्ट्स दिखने लगे। तो मैं जो भी लोग हैं जिनको ये सेम प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, मैं उन्हें कहना चाहूँगा कि आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें। Nice to hear that, Anirudh. Thanks for your time and take care. Goodbye. Okay.